जब ईंधन उबलेगा ना तो फड़फड़ करके इंजन की आवाज आएगी, फिर ये घूमेगा हवा को काटता हुआ। हवाई जहाज हवा के दबाव के कारण आगे जाने की बजाय सीधा फुर्र ऊपर उड़ेगा। सगड़े टालियां आवाजें उड़ा रहे। बेवकूफ दिखते नहीं हो पर हो आदमी उड़ेगा। फेरी टेल, फेरी टेल। चौथी कक्षा 8 बार थे, विमान बनाएंगे, हवाई जहाज। सुबह से कोई और मिला नहीं कि हवाई जहाज नहीं उड़ेगा। आर्यभट्ट ने दुनिया में सबसे पहले शून्य खोजा था, 0। ऋषि कणाद ने दुनिया में सबसे पहले कण खोजा था, एटम। तू मेरे लिए काम करेगा? पर मैंने सुना है कि प्यार में पड़ा आदमी अक्सर अपनी औकात से ज्यादा बड़ा काम कर जाता है। अगर तुम इस घर में रहना चाहते हो तो इस घर के नियमों के साथ रहोगे। खुद को बदलो या घर को बदलो। गेट आउट। याद रखना, आपका बेटा हीरा है, हीरा, वो उड़ेगा। These bloody Indians have been building some kind of flying machine. उसे रोको। अंग्रेजों को डर है कि आप लोग उनसे पहले ये बना डालोगे। I think he's playing a game with us. दुनिया में सबसे पहले उड़ने वाला आदमी होगा एक हिंदुस्तानी। हवाई जहाज उड़ाऊंगा ना तो उसके डुग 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 की आवाज में शोर नहीं, फक्त एक आवाज सुनाई देगी।